हेलो दोस्तों, आज हम लोग ठीक करने वाले हैं। हमारा जैक जो है कई बार ढीला हो जाता है। वो चार्जिंग लगाते हैं हम यूज़ करते हुए, तो उसमें वो ढीला हो जाता है, तार अपने आप निकल जाती है। उसके लिए देखिए हम लोग आज क्या करते हैं। देखिए हमारे जैक में जो है बहुत ज़्यादा कचरा गया हुआ है। ये हम अपना एक सर्जिकल ब्लेड यूज़ करेंगे। आपको कहीं से भी बुक स्टोर पे या किसी मोबाइल स्टोर पे आपको 10-15 रुपए के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा सर्जिकल ब्लेड। और उसके बाद हल्के हल्का आराम आराम से जो खाली आपको जहाँ पे कचरा दिखे वहाँ से इसके साथ में हम इसको कचरे को निकालते चलेंगे। ये देखिए हम जैसे कचरे को निकालते हैं, कितना कचरा निकल चुका है अभी तक इसमें से। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा भी, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिसका जैक चार्जिंग से ढीला हो रखा हो। ये देखिए कितना कचरा निकल चुका अभी तक। उसके बाद एक ब्रश लेंगे, फ़ोन को उल्टा करेंगे और छोटी मोटी जो रह गई होगी उसके साथ उसको साफ़ कर देंगे मिट्टी। ये देखिए लगा के दिखाते हैं, बिल्कुल भी नहीं रही हमारी, बिल्कुल प्रॉपरली चार्ज भी हो रहा है और सही से लगा हुआ है जैक हमारा।